गियर असेंबली देखेंगे किस तरीके से लगी हुई होती है। ठीक, तो इसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले देखिए 1 2 3 4 5 स्क्रू इसमें लगे होते हैं। ठीक है, वो पांचों स्क्रू खोल लेंगे हम इस तरीके से। एक्चुअल में क्या है, हमें इसको खोलने की ज़रूरत कब पड़ती है, जब हम इसका फ्यूजर ड्राइव गियर रिप्लेस कर रहे हो तब। ठीक है, इस तरीके से आप इसको आराम से रिलीज़ कर दीजिए और इसको इस तरीके से रख दीजिए। आप देखेंगे किस तरीके से इसमें गियर सेट रहते हैं। ये होता है हमारा फ्यूजर ड्राइव गियर। एक्चुअल में पूरा फ्यूजर का मूवमेंट इसी गियर के ऊपर डिपेंड होता है। तो जब भी हमें ये रिप्लेस करना होगा तो हमें ये पूरी असेंबली खोलनी होगी, क्योंकि ये मैक्सिमम फॉल्ट इस प्रिंटर में आता है। ये अब हम इसको रख देते हैं और देखते हैं कौन कौन सा गियर होता है। ये भी ड्राइव गियर है इस तरीके से, एक गियर और है, और ये मेन गियर होता है इसका। ठीक है, और ये सपोर्टिंग गियर होता है, और ये एक क्लच गियर होता है। तो इस तरीके से हम इसके गियर सारे 1 बाय 1 करके देख लेते हैं किस तरीके से। और ये देखिए टोनर का ड्रम लॉक करने के लिए ये प्रोसेस होता है इसमें। ठीक है, जब डोर ओपन होता है तब ये इस तरीके से होता है, और क्लोज होता है तो ये इस तरीके से होता है। तो ये टोनर को लॉक और रिलीज़ करने के लिए यूज होता है लीवर। ठीक है, और अभी हम इसको वापस लगा देते हैं, क्योंकि इस तरीके से देखिए और ध्यान रहे जहाँ से जो गियर हमने लगाया है ठीक उसी तरीके से हम इसको फिक्स कर देते हैं इस तरीके से। सॉरी, यहाँ लगेगा ये। ठीक है, और फाइनली एक गियर और होता है जो इसमें लगा हुआ है, फिक्स है, जो यहाँ से लॉक हटाने के बाद खुलता है इस तरीके से। इसको होल्ड करना है तो इस तरीके से ये खुल जाता है इस तरीके से फाइल। तो ये टोनर को लॉक करता है इधर से। देखिए इसको इस तरीके से फिक्स कर देते हैं। थोड़ा सा टाइट लगा हुआ है इस तरीके से। पहले हम इसको हटा लेते हैं तो इसकी सही प्रोसेस देखते हैं कि किस तरीके से यहाँ लगा होता है। देखिए ज़रा, ये इसका प्रोसेस ये है। ठीक है, और ये जो है इस तरीके से लगा होता है, इस तरीके से बाहर से इसको अंदर से ही लगाएंगे। पहले ये फिर ये। ठीक है, और ये इसको इस तरीके से लॉक कर देते हैं। ठीक है, तो ये ऑलवेज इस तरीके से लॉक ही रहेगा और ये सारे गियर इस स्टेटस में
लगने हैं बिल्कुल भी। जब भी आप इसको कवर को खोलो एज इट इज़ ही लगाना, तो बिल्कुल इसी कंडीशन में लगाना जैसे कि मैंने खोला था। ये देखिए, और जब रखेंगे तो देखिए इस तरीके से बिल्कुल आराम से इसको, कोई एक्स्ट्रा प्रेशर इसमें नहीं लगाना है। जब भी आप इसको लगाओगे, ये देखिए एज इट इज़ ऐसा कोई लगेगा आपको, प्रॉपरली ये फिट हो जाएगा। और आपको खाली इसको लगा देना है, स्क्रू ही कस देना है। और इस तरीके से देखिए तो ये कोई कठिन नहीं है, ठीक है। ये मत सोचना कि क्या है क्या नहीं है। सीट है ना,